जमाने वाली माँ देती बच्चों पर ध्यान नहीं, अपराध को जो रोक सके देती, ऐसे संस्कार नहीं है। ऐसी नारी है जिसको परिवार की ही ना चिंता है। अरे कैसी नारी है जिसमें नारित्व ही ना दिखता है। हाँ, नारी तो वो होती थी जो काल को भी मात दे, अपने स्वामी के खातिर वो जो राजपाट भी त्याग दे। दंडवत प्रणाम है मेरा उस विकराल नारी को, खूब लड़ी मर्दानी वो उस झांसी वाली रानी को। वो उतरे जब मैदान में तो खून की नदियाँ बहती थी, और क्या ये हिम्मत होगी उस रानी में जो ये कहती थी कि प्राण भले ही जाए मेरे पर दामन पर ना दाग लगे। मेरे देह की इच्छा रखते जिनके हाथ मेरी ना राख लगे।